أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. جیسا کہ میں نے کہا کہ ابھی آپ کے سامنے جو ہے غسل میت کا جو صحیح طریقہ ہے غسل دینے کا اور کفن دینے کا، یہ چند باتیں جو ہے احادیث کی روشنی میں جو ہمیں ہدایات دی گئی ہیں اور صحیح طریقے سے جو غسل دینا ہے، کیونکہ بعض لوگ جو ہے ان سے غلطی ہو جاتی ہیں غسل دینے میں، خاص طور سے جن کو تجربہ نہیں ہے، ورنہ غسل کا جو ہے عام طریقہ انسان اپنی زندگی میں سنت کے مطابق جو طریقہ ہے وہی طریقہ جو ہے غسل میت کا ہے. کچھ چیزیں ہیں جس کا خیال رکھنا ہے، ورنہ تجربے کی جب بات آتی ہے تو کچھ پریشانی ہمیں خود ہو جاتی ہے، تجربے کی بات ہے بس. اور غسل کے لیے علماء نے اس بات کی تاکید کی ہے کہ جو غسل کے احکامات جانتا ہے سنت کے مطابق جو غسل دینا ہے وہی جو ہے غسل دیں. بہتر ہے کہ جو جانتا بھی ہو اور قریبی رشتہ دار ہو میت کا وہ غسل دے، یہ زیادہ بہتر ہے. اور خاص طور سے بعض علماء نے بھی اشارہ کیا کہ غسل دینے والا نیک آدمی ہوں، کیونکہ میت کے اندر جو بھی عیوب ہوتے ہیں، عیب ہوتے ہیں، نقص ہوتے ہیں، اس کو عام طور سے جو لوگ اتنے پابند نہیں ہوتے ہیں وہ دوسروں کے سامنے جو ہے بیان کرتے ہوئے پھرتے ہیں، اس لیے نیک لوگ دیں تاکہ وہ لوگ جو ہے پردہ پوشی کا معاملہ کرنے کی ان سے زیادہ امید ہوتی ہے، اس لیے علماء نے اس کی تاکید کی ہے. شروع میں دیکھیں، اگر میت کی ہڈیاں وغیرہ کو تھوڑا سا جو ہے ہلکا کر لیا جائے، خاص طور سے ہاتھوں کے جوڑ ہوتے ہیں، جو ہاتھوں کے یہ جوڑ اور گھٹنے وغیرہ جوڑوں کو جو ہے تھوڑا ڈھیلا کر لیں تاکہ غسل دینے میں آسانی ہو، تکلیف نہ ہو، کیونکہ جب ہڈیاں سخت ہو جاتی ہیں تو پھر کپڑے نکالنا بھی مشکل ہو جاتا ہے، پھر اس کے بعد کفن دینا، نہلانا، یہ تمام چیزیں جو ہے اس میں پریشانی آتی ہیں. شروع میں جو ہے اچھی طرح جوڑوں کو اچھی طرح یہ کر لیں، آپ ڈھیلا کر لیں تھوڑا، باڈی کو نرم ہو تو بہتر ہے. شروع میں جو کام ہمیں کرنا ہے، اگر پیٹ وغیرہ میں کچھ گندگی باقی ہے تو اس کی صفائی کر لینا چاہیے، اور اس کے لیے جو ہے پہلے کوئی کپڑا ڈھانک لیں، ایک کپڑا لے کر جو ہے میت کو جو ہے اچھی طرح سے ڈھانک دیا جائے، کیونکہ جسے میں نے کہا ستر پوشی کا پورا خیال رکھنا چاہیے. ایک کپڑا جو ہے اس طرح اوپر سے آپ ڈال لیں، اور شروع میں جو ہے گندگی صاف کرنے کے لیے سر کو جو ہے سر کا حصہ تھوڑا سا اور پیٹ پر جو ہے تھوڑا سا ایک ہاتھ یہاں پہ رکھ کر سر پہ اس کو دبانا چاہیے، اور عموماً جو ٹیبل وغیرہ جو بھی بیڈ وغیرہ استعمال کیا جاتا ہے اس میں ایک سوراخ ہوتی ہے نیچے، جس سے گندگی جو ہے باہر چلی جاتی، اس کا استعمال ہونا چاہیے. تو پیٹ کو اچھی طرح سے جو ہے دبا کر گندگی کو اچھی طرح سے صاف کر لینا چاہیے. اور جو غسل دے رہا ہے سب سے پہلے وہ نیت کر لیں، بسم اللہ پڑھ لیں، پھر اس کے بعد جو ہے غسل جو ہے شروع کرنا ہے. سب سے پہلی بات، جیسے میں نے کہا ہے، گندگی اچھی طرح صاف کر لی جائے، اور اس کے لیے گلوز وغیرہ بھی ہوتے ہیں، بہتر یہ ہے کہ اس کو جو ہے اس کا استعمال کیا جائے، گندگی وغیرہ جو ہے اس کی صفائی کے تعلق سے گلوز وغیرہ جو ہے پہن لیں، یہ بہتر ہے زیادہ. اور دیکھیے، کچھ میتیں، ہر میت ایک جیسے نہیں ہوتی، بعض جو ہے نارمل انتقال کر جاتے، بعض لوگ بیمار ہوتے ہیں، آپریشن وغیرہ ان کا ہوتا ہے، اور بعض لوگ ایکسیڈنٹ وغیرہ میں مرتے ہیں، بعض لوگ جل کر مرتے ہیں، مختلف جو ہے حالتیں ہوتی ہیں. اس حساب سے جو ہے جو غسل دے رہا ہے اس ان تمام حالتوں کا خیال کرنا چاہیے، اور پوری کوشش یہ کرنا چاہیے کہ گندگی اچھی طرح صاف ہو جائے، پاکی صفائی کا خیال رکھیں. اور اگر وہ پیشنٹ تھا، بیمار تھا، یا اس کی جسم سے خون وغیرہ نکل رہا ہے جسے پوسٹ مارٹم وغیرہ ہوتا ہے، وہاں بھی جو ہے خون کا زیادہ اس طرح نہ کریں، زیادہ نہ دبائیں حد سے زیادہ بھی، اور خون کا بھی نکلنے کے لیے زیادہ مقدار میں خون نہ نکلیں اس کا خیال رکھنا چاہیے، مکمل پاکی صفائی کا خیال رکھنا چاہیے اس سلسلے میں. اسی طرح ایک اہم بات یہ ہے، کفن میں جو ہے کچھ چیزیں جو ہے جس کا ہمیں استعمال کرنا ہے، جیسے چھوٹے کپڑے آپ دیکھ رہے ہیں اس کو فولڈ کر کے جو ہے
या पेपर वगैरह आप इस्तेमाल कर सकते हैं अगर छोटे कपड़े नहीं हैं। कफन के साथ आमतौर से तमाम चीज़ें जो हैं मिलती हैं, उसका इंतज़ाम लोग करते हैं, दिए जाते हैं, और उसके ज़रिए जो है छोटे कपड़ों के ज़रिए जो है नाक कान और मुंह की जो है सफाई वगैरह हम करें। कान में अगर कुछ खून वगैरह मैल हैं, इसी तरह नाक की सफाई मुंह की सफाई जो है इससे कर लेना चाहिए अच्छी तरीके से। आमतौर से दस्तियाब हैं मिलते हैं। इसी तरह ग्लव्स जैसे मैंने पहने हैं इस तरह का, या कोई भी आम कपड़े आप पहन कर जो है उससे करें ज़्यादा बेहतर है, पाकी सफाई का जो है अहतमाम होता है इससे। इसी तरह कफन, अब मैं बाद में बताऊंगा, तीन कपड़े आमतौर से जो है तीन कपड़ों में कफन देना है, तीन किस्म के कपड़े होते हैं, इसके बाद में बताऊँगा। इसके अलावा जो अहम बातें हैं गुस्ल के ताल्लुक़ से मुख्तसर मैं अर्ज़ करूँ कि शुरू में देखें सफाई वगैरह गंदगी वगैरह साफ़ करने के बाद सबसे पहले हमें वज़ू कराना है, मैयत को जो है सबसे पहले वज़ू कराना है। वज़ू के सिलसिले में सबसे पहले हाथ हाथों को जो है धुलाना है, ढीला छोड़ें, सबसे पहले जैसे हम वज़ू करते हैं नॉर्मल, सबसे पहले हाथ हमें धोना है। जैसे मैंने कहा अगर हड्डियाँ नरम हो तो धुलाने में आसानी होती है, तो हाथ धुलाएँ सबसे पहले, फिर उसके बाद कुल्ली कराएँ। कुल्ली अगर पानी से मुमकिन है हम पानी से कुल्ली कराएं, वरना अगर मुमकिन नहीं है, मुंह वगैरह नहीं खुल रहा है, ऐसी सूरत में जो है छोटी जो मैंने बताई कपड़े वगैरह से जो है उसकी सफाई छोटे कपड़ों से कर दी जाए। उसके बाद नाक को साफ़ किया जाए पानी से मुमकिन है वहाँ भी, या उसे जो कपड़े होते हैं छोटे उसको गीला करके नाक में भी जो है अच्छी तरह से सफाई कर ली जाए। उसके बाद चेहरा हमें धोना है, चेहरा जो है धोना है तीन मरतबा। ये तमाम काम जो जैसे वज़ू में अफजल हैं, तीन मरतबा पूरा मुकम्मल जो है चेहरा धुलाया जाए। उसके बाद दोनों हाथ, पहला दाहिना हाथ कोहनियों तक धुलाया जाए, फिर बायां हाथ कोहनियों तक अच्छी तरह से धुला दिया जाए। उसके बाद सर का मसा है, जैसे हम करते हैं वैसे सर का मसा जो है मुकम्मल सर का मसा, फिर कानों का मसा करवाना चाहिए, और आखिर में पैर का जो मसला है इसमें जैसे गुस्ल में इख्तियार है रुख्सत है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है कि आप बाज़ रिवायतों में हैं उसी वक्त आपने पैरों को धोया, बाज़ रिवायतों में आखिर में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो ये दोनों रुख्सतें यहाँ पर हैं, चाहे तो उसी वक्त धुला सकते हैं या आखिर में हम लोग जो है धुला सकते हैं। उसके बाद गुस्ल का मसला है, उसके बाद जो है गुस्ल का जो मसला है सबसे पहले जो है गुस्ल में वज़ू से पहले भी देखिए शर्मगाह वगैरह धोने का हुक्म है, तो वो हम करने के बाद जो है वज़ू कराएँ। वज़ू कराने के बाद गुस्ल का मसला है, तो सबसे पहले सर पर जो है तीन चुल्लू चुल्लू जो है पानी डालने का हुक्म है। पहले दहने जानिब से जो है उसको शुरू किया जाए, फिर दरमियान से, फिर बाएं तरफ से, ताकि अच्छी तरह सर के बाल भी जो हैं भीग जाएं, गीले हो जाएं। उसके बाद जो है गुस्ल हमें करना है, तो सबसे पहले सर से शुरू करें दहने जानिब से, और दहने हाथ, फिर ये हिस्सा और पैर तक। उसके लिए जो तजुर्बेकार लोग हैं, बॉडी को जो है पलटाना होता है, तो इसे हाथ जो है इस तरह रख कर और एक पैर ऊपर रख कर जो है बॉडी को इस तरह जो आसानी होती है, तो पानी इस तरफ जो है मुकम्मल डाला जाए। इसी तरह इस साइड भी आप इस तरह कर सकते हैं, हाथ पेट पर रखें और ये पैर जो है इस पर रखें, तो आसानी होती है बॉडी को क्रॉस करने के लिए। जो तजुर्बेकार लोग हैं बताते हैं कि सर आसानी होती है। तो इस तरह पहले दहने जानिब पूरा मुकम्मल उसको धोया जाए, फिर बाएँ जानिब मुकम्मल जो है उसको धोया जाए। गुस्ल के सिलसिले में देखिए तीन चीज़ों का जिक्र अहादीस में मिलता है। पहले तीन मरतबा धोना मुस्तहब है, जैसा कि बाज़ उलमा ने कहा, इब्ने अब्दुल बर वगैरह रहमहुल्लाह ने कहा कि तीन मरतबा गुस्ल दिया जाए। पहली मरतबा सिर्फ नॉर्मल पानी से, दूसरी मरतबा उसमें बेरी के पत्ते भी यूज़ करना चाहिए, सुन्नत है, तो बेरी के पत्तों से दूसरी मरतबा, और तीसरी मरतबा जो है काफूर, काफूर जैसे यहाँ पर मौजूद हैं काफूर पानी में मिलाएँ, उसके कई फ़ायदे हैं जो जिक्र करते हैं। और इसमें जो है एक रीठा है, देखिए ये भी इस्तेमाल करते हैं कुछ सफाई के लिए, रीठा जिसको कहा जाता है। इसी तरह साबुन वगैरह भी अगर आप चाहें तो इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा बेहतर यही अहादीस में जिसका जिक्र आया है, पानी, बेरी के पत्ते और काफूर का। और देखिए तीन मरतबा देना मुस्तहब है, अगर उससे ज़्यादा ज़रूरत पड़े, गंदगी अगर निकल रही है ज़रूरत है, तो आप ताक अदद में चार मरतबा, पाँच मरतबा, सात तक का जो है अदद आता है। उम्मती अंसारिया रदी अल्लाह तआला की जो हदीस हैं, उस हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहिबजादी को जो उन्होंने गुस्ल दिया, तो उसमें जो है खमसन सबान का अल्फाज जो है आते हैं। तो हसब ज़रूरत हम ताक अदद, लेकिन अदद ताक होना चाहिए, तीन मरतबा, पांच मरतबा और सात मरतबा, इस तरह हम
غسل دیں. اور کافر کا استعمال آخر میں ہونا چاہیے, کافر کا استعمال بالکل آخر میں ہونا چاہیے. اس کے علاوہ غسل کے تعلق سے جو ہے علماء کرام نے کچھ اور باتیں جو ہیں نقل کی ہیں. سنت کے مطابق جس میں نے ابھی کہا, دیکھیں اگر میت جو ہیں مرد ہیں, مرد ہیں تو افضل و بہتر یہی ہے کہ مرد ہی جو ہے اس کو غسل دیں, اور اگر عورت ہے عورتوں کو عورت ہی غسل دیں. یہی طریقہ سلف سے یہی طریقہ ثابت ہے, یہی ہونا چاہیے. لیکن اگر میاں بیوی کا مسئلہ ہے تو وہاں رخصت ہے, شوہر بیوی کو نہلا سکتا ہے, بیوی شوہر کو, کیونکہ احادیث سے ثابت ہے فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو ہے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غسل دیا, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو ہے ان کی بیوی اسما بنت امیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہے غسل دیا تھا. اور خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں ایک مرتبہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا, ام المومنین سے, اگر تم میری زندگی مر جاؤ تو میں تمہیں جو ہے غسل تو کی و کفن تو کی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا کہ میں تمہیں غسل دوں گا, تمہیں کفن دوں گا. تو اسے علماء نے جو ہے یہ رخصت دی ہے. بعض لوگ جو ہے منع کرتے ہیں اسے, اور ان کا مسئلہ الگ ہے. ان کا شبہ یہ ہے کہ انتقال ہونے سے جو رشتہ ختم ہو جاتا ہے میاں بیوی کا رشتہ, ایسی بات نہیں ہے, رشتہ باقی رہتا ہے, اور باقی رہنے کی وجہ سے میراث بھی تقسیم ہوتی ہیں. شوہر انتقال کر جائے, بیوی کو میراث کس لیے ملے گی؟ بیوی ہونے کے ناطے. تو اس طرح کہنا کہ رشتہ ختم, اب جو ہے یہ رخصت باقی نہیں رہے, گرچہ کہ احادیث سے ثابت ہے, اور وہاں کچھ تعویلات بھی لوگ کرتے ہیں ان احادیث میں. صحیح بات یہی ہے کہ رخصت ہے, ورنہ ضروری نہیں اس طرح, واجب ہم نہیں کہتے, لیکن کرنا چاہے کوئی تو کر سکتے ہیں, رخصت دی گئی. ورنہ میں نے کہا بہتر یہی ہے کہ مرد کو مرد ہی غسل دیں, عورت کو عورتیں ہی غسل دیں. صرف فرق دیکھیں یہاں پہ, مرد اور عورت کو جو غسل دینا ہے اس میں کوئی فرق نہیں, غسل کے سلسلے میں کوئی فرق نہیں ہے. صرف ایک چیز کا اضافہ احادیث میں ملتا ہے, عورت اگر ہے تو اس کے بالوں کو کھول کر اچھی طرح اس کو جو ہے دھویا جائے, اس کی پاک صفائی ہو, اور اس کے بعد اس کی کنگھی بھی کی جائے. اس کے الفاظ بھی احادیث میں آتے ہیں, ام عتیہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا, اور اس کے چوٹیاں بنا کر, تین چوٹیاں بنا کر, دہنے جانب درمیان میں اور بائیں جانب کی چوٹیاں بنا کر اس کے پیچھے حصے میں پیٹ کی طرف جو ہیں اگر خاتون ہیں تو چھوٹیاں, تین چھوٹیاں بنا کر پیچھے ڈال دیا جائے. یہ صرف فرق ہے, یہ اس اضافے کا فرق ہے, ورنہ پورے غسل کا جو طریقہ ہے مکمل, اس میں مرد اور عورت کے درمیان کوئی فرق نہیں کی گئی, کوئی فرق نہیں ہے. اسی طرح دیکھیں پھر, اگر یہ کپڑا جو ہم نے اوپر ڈالا تھا گیلا ہو گیا تو دوسرا کپڑا استعمال کریں. اوپر سے جو ہے یہ کپڑا ڈالا جائے, اور نیچے سے پہلا جو کپڑا گیلا ہو گیا نیچے سے آہستہ سے نکالیں, احتیاط سے آہستہ سے نیچے سے نکال لیں. ستر کی پوری جو ہے پابندی اہتمام ہونا چاہیے, نیچے سے اس کو نکال دیا جائے جو کپڑا گیلا ہو چکا ہے. اور یہ تمام چیزیں جو ہے نرمی سے ہونا چاہیے, جیسے ایک زندہ انسان کا احترام ہمیں کرنے کا حکم ہے, ایک میت کا بھی جو ہے پورا احترام کا ہمیں حکم دیا گیا ہے, آسانی کے ساتھ نرمی کے ساتھ. یہ تمام امور جو ہیں شروع سے آخر تک تمام کام سنت کے مطابق ہو اور نرمی سے کیا جائے, سختی سے نہ ہو. اور شروع میں جیسے میں نے کہا کہ کپڑے جو نکالنے اندر کے پورے ستر کا پابندی کرتے ہوئے نکالیں, اور اگر ہڈیاں جو ہے سخت ہو گئی ہیں, کپڑے نارمل طریقے سے نہیں نکل رہے ہیں, تو اس کو کاٹ کر جو ہے نکال سکتے ہیں ہم لوگ. اسی طرح یہ جو ہے مکمل غسل کا طریقہ شروع سے آخر تک جو سنت سے ثابت ہے, یہی سیدھا سادہ طریقہ اور سنت کے مطابق اسی طرح جو ہے اسلاف سے ثابت ہے, اسی طرح غسل ہے. اس کے بعد جو مسئلہ آتا ہے میت کی تکفین کا مسئلہ, کفن کا مسئلہ. ابھی جو ہے کفن کا جو طریقہ ہے, کفن میں مرد کے لیے اور عورت کے لیے جو ہے تین ہی کپڑے استعمال کیے جائیں, سنت سے یہی طریقہ ثابت ہے. البتہ عورت کے لیے جو پانچ کپڑوں کا ذکر لوگ کرتے ہیں صحیح حدیث سے جو ہے ثابت نہیں, تین ہی کپڑے ہوں. ورنہ اگر
कफन के लिए कपड़ा मैसर नहीं है, एक ही कपड़ा भी हो तो उसमें भी कफन हम दे सकते हैं। जंगे उहद के मौके पर हम जानते हैं सहाबा किराम को जो है एक कपड़ा था वो भी मुकम्मल नहीं था, सर ढांपते सहाबा कहते तो पैर खुल जाते थे, पैर ढांकते तो सर, आखिर में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया कि सर को ढांक दो और पैरों पर घास इज़खिर नामी घास जो है डाल दो, घास या कोई भी दूसरा कोई चीज़ हम उससे छुपा सकते हैं। और कोशिश ये की जाए कफन के सिलसिले में, सीधा सादा कफन, सफ़ेद लिबास हो ज़्यादा बेहतर है, सफ़ेद कपड़ा होना चाहिए, इसकी ताकीद आई है, सुन्नत है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी तालीम दी है, और इसराफ़ नहीं होना चाहिए, हद से ज़्यादा ज़्यादा महंगा ना हो, महंगा ना हो, ज़्यादा इसराफ़ फजूल खर्ची से बचना चाहिए। क्योंकि अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में आता है कि आपने ये कहा था कि अच्छे कफन का ज़्यादा अच्छे कपड़े का ज़्यादा मुस्तहिक ज़िंदा इंसान होता है, मरने के बाद ये तमाम चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं, इंसान की बॉडी जो है उसका जिस्म ही ख़त्म हो जाता है, फिर महंगे ज़्यादा हद से ज़्यादा महंगे का इंतज़ाम करना कोई फ़ायदा नहीं है उसमें, सीधा सादा हो और इसराफ़ से हम पूरा मुकम्मल जो है बचने की कोशिश करें। शुरू में कफन जो है दिया जाएगा उसको धुनी दी जाए, उसको धुनी दी जाए और 3 मरतबा दिया जाना चाहे ताकि कुछ बदबू वगैरह अगर आ रही है तो वो भी ख़त्म हो जाए, ये सुन्नत है, 3 मरतबा देना चाहिए। एक मसला ये आता है कि अगर नाखून वगैरह हैं, नाखून हैं, बाल वगैरह ज़ेर नाफ़ के हों या बगल के बाल हों या दीगर चीज़ें जो बाल ज़्यादा बढ़ गए हों उसको काटने का मसला, तो उलमा ने कहा कि ये हुक्म जो है ज़िंदे को दिया गया, इंसान को ख़ुद पाबंदी करना चाहिए कि 40 दिन से ज़्यादा, अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की जो रिवायत आई है, 40 दिन से ज़्यादा जो है बालों को और ज़ेर नाफ़ बगल के बालों को रखने से मना किया गया है, काटना चाहिए, बाकी सफाई का अहतमाम, अगर कोई बीमार था नहीं कर सका तो उसके वारिसिन जो होंगे उसकी अगर शादीशुदा है बीवी या दीगर जो भी करीबी रिश्तेदार हैं वो उसकी सफाई करना चाहें, ज़्यादा बढ़ गए हैं बाल वगैरह तो कर सकते हैं, लेकिन ना करें तो ज़्यादा बेहतर है, ना करें तो ज़्यादा बेहतर। इसी तरह कफन के सिलसिले में जैसे मैंने कहा कि इसराफ़ से काम ना लिया जाए, इसराफ़ से काम ना लिया जाए और कफन जो है हस्ब इस्तेआत एतदाल में हो, ज़्यादा महंगा ना हो, और यहाँ पे जो है अतर वगैरह भी लोग इस्तेमाल करते हैं खुशबू का, और बहुत महंगे महंगे अतर और बड़ी बड़ी बॉटलें जो है डाल देते हैं, इसकी ज़रूरत नहीं। जब मैंने कहा कि आखिर में काफूर का इस्तेमाल किया जाए और कुछ धुनी दी जाए ये बेहतर है उसके लिए, फिर अगर कुछ खुशबू आप लगाना चाहते हैं मुख्तसर, उसका कोई फ़ायदा नहीं, ज़्यादा इसराफ़ करना हज़ारों में जो है खुशबू के बॉटलें वगैरह सेंट वगैरह डालना, उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा मैयत को, उसके सवाब में कोई इजाफा नहीं होगा या उसके अजाब में उससे कोई तकफीफ आसानी नहीं होने वाली, तो इससे कोई फ़ायदा नहीं। इसी तरह देखिए शहीद, अगर कोई शहीद हैं, शहीद हो गया अल्लाह के रास्ते में, तो उसको गुस्ल नहीं दिया जाएगा, उसको उसी हालत में जो है दफनाया जाएगा और उसी कपड़ों में जिसमें वो इंतकाल कर गया है उसी कपड़ों में जो है उसको कफन में नहीं दिया जाएगा, शहीद जो अल्लाह के रास्ते में शहीद होता है। आम जो छोटे शहदा मैंने कहा उनको कफन आप दे सकते हैं, गुस्ल भी दे दिया जा सकता है, क्योंकि शहीद के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ास तौर से फरमाया कि उन्हीं कपड़ों में और उसी खून में जो है उसको उठाया जाएगा, अगरचे कि वो खून होगा, रंग उसकी शक्ल खून की होगी, लेकिन उससे जो है खुशबू की महक आए, मुश्क अंबर मिस्क कहा गया, उसकी खुशबू आएगी, तो शहीद के बारे में ये हुक्म है। इसी तरह जैसे मैंने कहा अफजल बेहतर ये है, देखिए सुन्नत 3 कपड़े, जैसे हमने ये पहला कपड़ा है और यहाँ से जो है कुछ कटा होता है ताकि आसानी से कपड़ा अंदर चला जाए और आसानी से उसको ढाँक दिया जाए, दूसरा ये दूसरा कपड़ा है और तीसरा, 3 कपड़े हमें इस्तेमाल करना है। और कफन के सिलसिले में देखिए जैसे मैंने कहा सफ़ेद कपड़े हों अफजल हैं, और उसमें भी अफजल ये है कि 2 कपड़े सफ़ेद हों बिल्कुल और तीसरा कपड़ा उसमें काली धारियाँ हों, काली जो हैं धारियाँ हों, बाज़ रवायतों में इसके अल्फाज मिलते हैं, और ज़्यादा बेहतर अगर मैसर है आसानी है तो इस तरह करें, वरना जो भी कपड़ा जो भी रंग हो हम इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा अफजल बेहतर सफ़ेद हों, और सफ़ेद में भी 2 कपड़े बिल्कुल सफ़ेद और तीसरे में काली धारियाँ हों, काली छोटे लाइनिंग जो होते हैं लाइन होते हैं वो होनी चाहिए। ये सिर्फ एक है ज़्यादा जो फासले कुछ फासले पर हों जी। और कफन का देखिए तरीक़ा जो है कफन का इंतज़ाम जो हमें करना है मैयत के माल में से करना है, मैयत के माल में से करना है, अगर वो मजबूर था उसके पास कुछ भी नहीं था या कोई अजनबी मुसलमान है तो, या अगर मैयत के वारिसिन हैं तो वो करें, या कोई आम मुसलमान में मुसलमानों में से कोई भी अगर कफन का इंतज़ाम करता है तो अच्छी बात है, उसको अजर व सवाब मिलेगा। और अगर हालत अहराम में जैसे मैंने इशारा किया, हालत अहराम में अगर कोई मरा है हज करते हुए
एहराम उम्रा करते हुए मरा है, तो दो बातों से बचना है। अल्लाह के नबी सास मना किया है, खुशबू ना लगाएं, क्योंकि हालत एहराम में खुशबू का इस्तेमाल करना जायज़ नहीं है, मना किया गया है। और दूसरी बात जो है, उसके सर को खुला रखा जाए, सर को जो है खुला रखा जाए, उस पर कपड़ा ना डाला जाए, और इसी तरह चेहरे को भी खुला रखा जाए, इससे मना किया गया, ढांकने से मना किया गया। अलबत्त एक मसला ये है, देखिए कफन कबल इसके कि उसको बांधे हम, तरीक़ा तो आसान है वो। आखिरी मसला बता के मैं बात को ख़त्म करूँ कि पानी अगर नहीं है, पानी नहीं है मैयत को गुस्ल देने के लिए, तो क्या किया जाए उस सूरत में? या मैयत जो है मर्द हैं और उसको नहलाने के लिए सिर्फ औरतें हैं, मर्द नहीं है वहाँ पर उस इलाके में, मजबूरी है, या उसका अक्स हो सकता है, सिर्फ औरत है मर्द हैं, तो ऐसी सूरत में सिर्फ तयम्मुम कराया जाए। पानी नहीं है या ऐसी मजबूरी के सिर्फ औरत है मैयत और सिर्फ मर्द हैं नहलाने वाले, या उसका अक्स है, तो ऐसी सूरतों में जो है मैयत को सिर्फ तयम्मुम कराया जाए। तयम्मुम का जो तरीक़ा है, हम जो है मिट्टी पर हाथ अपने मारकर एक मरतबा चेहरे पर और कफ़ैन पर जो है उसको मसा करना है। आखिरी जो मसला इसके ताल्लुक से, एक हदीस आती है जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है, मन गस्सल मैतन फलियख्तसिल, जो मैत को गुसल दे वो भी गुसल करें। तो उलमा अक्सर उलमा ने कहा कि वाजिब नहीं, मुस्तहब हैं, अफ़ल हैं कि जो गुसल दे वो गुसल करें, अफ़ल हैं लेकिन ज़रूरी नहीं। इसी तरह जो जनाजे को उठाए वो वज़ू करे, इसमें अल्फाज भी आए हैं, वो भी मुस्तहब इस्तेहबाब पर उसको महमूल किया गया। कफ़न का जो मसला है, कफ़न देने का, जैसे हमने पहला कपड़ा डाला यहाँ से जो है आसानी के लिए, इसको काट दिया गया गले, तो उसको अच्छी तरह से उसको लपेट दें, इस हिस्से को, पहला जो कफ़न है, फिर दूसरा कपड़ा, थोड़ा ढीला रखिए, फिर तीसरा कपड़ा आप, तो बताइए, थोड़ा ढीला कर दीजिए, हाँ बस खुले रखें, कोई मसला नहीं आए, हाँ खुले रखें, कोई मसला जी। इस तरह जो है कफन दिया जाए, और जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं तीन पट्टियाँ हैं, ये पैर की तरफ जो है उसको बांध दिया जाए, उसको ऐसे लेके, और दरमियानी पट्टी छोड़ ऐसा रख दीजिए बस, हाँ सर के पास, यहाँ भी आप बांध सकते हैं, यहाँ डेढ़ घंटी डालें बेहतर है, ताकि बाद में आने वालों के लिए जो आसानी हो दिखाने के लिए, और कोई बोसा देना चाहता है, जैसे मैंने हदीस जिक्र की, अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बोसा दिया था, और देखने वाले जो भी आते हैं देख सकते हैं, तो इसको जो डेढ़ घंटी डाल के रखें। उसके बाद जो है मसला तदफीन का होता है, और नमाज के बाद उसके कुछ मसाइल इंशाल्लाह अगले वर्कशॉप में हम तफसील से आपको बताएंगे। तदफीन का जो तरीक़ा है सही, जनाजा कैसे होना चाहिए, तदफीन का क्या तरीक़ा है, किस तरह ख़बर में उतारना चाहिए, ख़बर कैसी हो, इसी तरह कुछ चीज़ों से रहने दीजिए, कोई देखिए उसके लिए जनाजे के लिए मुनासिब बेहतर ये हैं, थोड़ा बता के बस, कोई ज़रूरी नहीं है, जनाजा भी जो है मुख्तसर रहे तो अच्छी बात, सिर्फ सीधा सादा ऊपर से जो एक पट्टी आती है वो ना हो, या ज़्यादा जो बड़ा होता है वो भी ना हो तो ज़्यादा बेहतर, सीधा सादा होना चाहिए। इस्लाम में सादगी पसंद, इस्लाम ने हमेशा सादगी पसंद की है, तो नॉर्मल जो जनाजा होता है आमतौर से आपने देखा होगा, मलिक अब्दुल्ला का जब इंतकाल हुआ, मलिक अब्दुल्ला रहमतुल्लाह का, सीधे सादे जनाजे में, सीधा सादा कफन में जो है उनको कफन देकर जनाजे में रखा गया, और उसका कितना असर हुआ लोगों ने बताया, आपने देखा होगा कई लोग जो है इस्लाम कबूल किए सिर्फ जनाजे को देखकर, इस्लाम की इस सादगी को देखकर, इसराफ़ और फजूल खर्ची जो इस्लाम ने मना किया है उन लोगों ने अमल किया, बड़े बादशाह, करोड़ों मिलियन बिलियन पैसे रखने वाले,
उस बादशाह को जो है बिल्कुल सीधे कपड़ों में जो है कफन दिया गया। और जैसे मैंने जिक्र किया, अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु ने भी यही वसीयत की थी, बिल्कुल सीधे सादे कपड़े में जो है उनको कफन दिया जाए, इसका खास ख्याल रखना चाहिए। चंद अहम बातें थी उसल मैत और कफन के सिलसिले में। दुआ है रब्बुल आलमीन से कि अल्लाह ताला मुझे और आपको तमाम मुसलमानों को सही मानों में जो बातें साबितशुदा हैं उसी के मुताबिक जो है उसको समझते हुए अमल करने की अल्लाह तौफीक अता फरमाएँ, और इस सिलसिले में जो भी गलत बातें हैं उससे बचने की हमें तौफीक अता फरमाएँ। सुन्नत का तरीक़ा हमें अल्लाह नसीब फरमाएँ, हुस्न खातिमा हमें नसीब फरमाएँ। जब तक अल्लाह दुनिया में ज़िंदा रखे, हालत ईमान पर ज़िंदा रखें, खातिमा हो तो ईमान की हालत में हो। अक़ुलु हादल क़ौल वअस्तग़फिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्लि ज़म्मिन फ़अस्तग़फिरूहु इन्नहुल ग़फूरुर रहीम। वआखिरु दावाना अल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।